नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका लो कॉस्ट गार्डनिंग में। ये आप जो नींबू का पौधा देख रहे हैं, ये अभी 3 दिन पहले मैं नर्सरी से लेके आया हूँ और इसको मैंने एक छोटे बैग में ट्रांसफ़र कर दिया है। छोटे बैग में ट्रांसफ़र करने का कारण है कि अभी मैं एक साथ बड़े ग्रो बैग में या बड़े बैग में ट्रांसफ़र नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि पहले मैं इसकी ग्रोथ देखना चाहता हूँ, इसकी ग्रोथ कहाँ तक होती है। बाकी आप देख सकते हैं इस पे छोटे-छोटे नींबू आ रहे थे जो हमने हटा दिए हैं। ये जो थोड़े से ज़्यादा छोटे हैं, इनको भी थोड़ा-सा बढ़ने के बाद मैं हटा दूँगा। इसको लगभग 1 साल तक मैं इसको फ्रूटिंग नहीं लूँगा, ताकि इस पौधे की ग्रोथ अच्छी हो सके और ये बाद में हमें अच्छी फ्रूटिंग दे। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।